हेलो हेलो लेडीज़। आजकल बेबी का ना तो फ्लू जा रहा है और ना ही कफ़ ठीक हो रही है, क्योंकि मौसम ही ऐसा चल रहा है, किसी भी मेडिसिन से ठीक नहीं हो रहा। तो आपने करना क्या है, बेबी विक्स ले लें, ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाएगी। इसको थोड़ा सा बेबी की चेस्ट पे लगा दें, ऊपर आपने वेस्ट पहना देनी है। वेस्ट को जीन्स के या ट्राउज़र के अंदर किया करें ताकि बेबी की साइड्स कवर रहें। और फिर आपने बेबी के पाँव पे भी नीचे इसी तरह से बेबी विक्स लगा देनी है और ऊपर सॉक्स पहना दें ताकि बेबी अच्छी तरह से कवर हो जाए, और ऊपर गर्म कपड़े पहनाएं। तो इस तरह से बेबी का फ्लू और कफ काफ़ी हद तक ख़त्म हो जाएगी। 1 वीक के लिए आप ये करें और बेबी को सुला दें। जब बेबी को फ्लू हो जाता है तो साफ कर करके बेबी का जो नोज़ है वो पूरा रेड हो जाता है, तो उस पर आपने सरसों का ऑयल लगाना है और बेबी के बेली बटन में भी अच्छी तरह से सरसों का ऑयल लगा देना है। 2 से 3 दिन ये करने से बेबी का जो नोज़ है वो बिल्कुल ठीक हो जाता है। हेलो हेलो लेडीज़, आज की रेमेडी है ड्राई कफ बेबीज़ की एंड बड़ों की। तो आपने करना क्या है, जलेबियां ले लेनी है, इसके अंदर दूध को गर्म करके इसके अंदर डाल दें। ठंडा करने के बाद आपने पूरी रात इसको फ्रिज में रख देना है। सुबह आपने इसको दोबारा से नीम गर्म कर लेना है और फिर बेबीज़ को खिला दें और ख़ुद भी खा लें। अगर बेबी जलेबी खाता है मिल्क के साथ तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर जलेबी नहीं भी खाता तो जलेबी का जो शीरा होता है वो मिल्क के अंदर पूरी तरह से आ चुका है, तो आप फीडर में डाल के बेबीज़ को ये मिल्क पिला दें। 2 दफ़ा ये करने से बेबी की सारी ड्राई कफ ख़त्म हो जाएगी। अल्लाह हाफिज़। जब बेबी रो रहा होता है या रिलैक्स नहीं हो रहा होता या बेबी के पेट में गैस हुई होती है, तो आप इस तरह से बेबी को एक्सरसाइज करवाया करें। इससे बेबी के जो बॉडी पार्ट्स हैं वो ग्रो करते हैं, जो उसकी बोन्स हैं वो खुलती हैं, और इस तरह से बेबी रिलैक्स हो जाता है और उसकी गैस भी रिलीफ हो जाती है। और उसके अलावा जो बेबी को पेट में पेन होती है या कॉन्स्टिपेशन का इशू होता है वो भी ठीक हो जाता है और बेबी एकदम से रिलैक्स हो जाता है। नेक्स्ट रेमेडी बहुत बेस्ट रेमेडी है। जब बेबी को फ्लू हो, कफ हो या फिर ऐसा कुछ भी ना हो, लेकिन विंटर में जब आप बेबी को बाथ देती हैं या जब आप बेबी को बाहर लेके जाती हैं, घर से बाहर ठंडी हवा में जाता है, तो आप बाथ देने के बाद या वापस आने के बाद आप बेबी को इस तरह से शहद नीम गर्म मिल्क के अंदर या नीम गर्म पानी के अंदर मिला के ज़रूर दे दिया करें। इससे बेबी ठंड से बचा रहता है, उसको कफ वगैरह फ्लू नहीं होता, या अगर होता है तो ठीक हो जाता है। इस तरह अगर आप देती रहेंगी नहलाने के बाद तो बेबी विंटर में कम से कम बीमार होगा। हेलो हेलो लेडीज़, टुडे आई एम गोना टेल बेबी क्रेडल में हेड शेप कैसे बना सकते हैं। तो ये बेबी क्रेडल है, इसमें अगर हम बेबी को एज इट इज़ लेटाएंगे तो वो बहुत ही नीचे चला जाएगा। तो इस वजह से ये मैंने एक बेडशीट ले लिया जिसको मैंने फोल्ड कर लिया। इसको हम इस तरह से क्रेडल के अंदर रख देंगे। उसके बाद जी जाएगा इसके ऊपर हेड शेप पिलो, और इसके ऊपर देखिएगा कि बेबी को किस तरह से लेटाना है। इस तरह से हमने बेबी को लेटा दिया है। जब हम बेबी को लेटाते हैं तो उसका जो हेड है वो नीचे की तरफ चला जाता है, लेकिन जो आपने हेड शेप पिलो है उसको नीचे की तरफ पुश करना है ताकि बेबी का जो हेड है वो स्ट्रेट आ जाए और बेबी की जो बैक होती है ना हेड की वो प्रेस हो और बेबी का हेड शेप बने। और ऊपर से आपने फोरहेड प्रेस करना है। अल्लाह हाफिज़। क्या आपको पता है कि आपका बेबी जो मिल्क पी रहा है वो उसके लिए इनफ नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान में रिसर्च से पता चला है कि 70% लोगों को विटामिन डी की कमी है। अब आप कहेंगी कि विटामिन डी का मिल्क से क्या कनेक्शन है, तो बहुत बड़ा कनेक्शन है। मिल्क में जो कैल्शियम होता है उसको ऑब्जॉर्व करने के लिए बॉडी को विटामिन डी की जरूरत होती है, लेकिन अगर आपके बच्चे में विटामिन डी की कमी होगी तो बॉडी में जो कैल्शियम है वो एब्जॉर्ब नहीं हो पाएगा। चाहे बेबी कितना भी मिल्क पी ले, कितना भी कैल्शियम रिच फूड ले ले, उसकी बॉडी पे कोई असर नहीं होने वाला। तो इससे क्या होगा कि बॉडी में विटामिन डी की कमी तो होगी, साथ में कैल्शियम की भी कमी हो जाएगी और उसकी बोन्स वीक होंगी, स्ट्रॉन्ग नहीं हो पाएंगी। इसलिए अपने बेबीज को डेली विटामिन डी सिरप दें 1 टीस्पून फॉर 3 मंथ्स, ताकि आपके बेबीज हेल्दी हों, स्ट्रॉन्ग हों और अच्छे से ग्रो करें। ऐसी बहुत सारी वीडियोस के लिए पेज को फॉलो करें।
स्कूल जाने वाले बेबीज़ को सुबह सुबह ब्रेकफास्ट में ये ड्रिंक पिला के भेजा करें ताकि वो हेल्दी रहें, एक्टिव रहें। इसमें आपने खजूरें ले लेनी हैं, बादाम लेने हैं, पिस्ता लेना है और अखरोट ले लेना है। इनको भिगो के रख देना है। सुबह के टाइम इनको ग्राइंडर में ग्राइंड कर लें और साथ में 2 बनानाज ऐड कर दें, मिल्क ऐड कर दें और शेक बना के बेबीज़ को पिला दें। सारा दिन बेबी हेल्दी रहेंगे, एक्टिव रहेंगे और बेबीज़ इंटेलिजेंट होंगे, उनकी ब्रेन डेवलपमेंट भी होगी और उनका जो हाइट है वो भी इंक्रीज़ होती है। तो ये ड्रिंक बहुत हेल्दी है, बेबीज़ को सुबह स्कूल जाने से पहले ज़रूर पिलाएं। स्किन वाइटनिंग ड्रिंक की तरफ, तो उसके लिए सबसे पहले 1 कप मिल्क ले लें। ये मैंने फ्रेश मिल्क लिया है, बफेलो मिल्क। उसमें हम ऐड करेंगे 1 टीस्पून शक्कर और 6 to 7 स्ट्रैंग ज़ाफ़रान की। शक्कर मैंने मिल्क को मीठा करने के लिए ऐड नहीं की। ये ना आप कहिएगा कि शक्कर की जगह शुगर ऐड कर लें, तो शुगर बिल्कुल ऐड नहीं करनी, शक्कर ऐड करनी है, क्योंकि शक्कर का इस ड्रिंक के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। शक्कर जो है वो हमारे स्टमक को क्लीन करती है, जिसकी वजह से हमारा जो कलर है वो फेयर होता है। जब स्टमक से गर्मी ख़त्म होगी तो कलर आहिस्ता आहिस्ता फेयर होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरह से हमने ज़ाफ़रान का कलर मिल्क के अंदर निकाल लेना है और फिर हम इसको स्ट्रेनर की हेल्प से स्ट्रेन कर लेंगे। तो ज़ाफ़रान की जो स्ट्रैंग्स हैं वो इस तरह से स्ट्रेनर के ऊपर आ जाएंगी, तो उसको हमने मसल के ना उसका कलर भी मिल्क के अंदर ऐड कर देना है। और इस ड्रिंक के साथ आपने बेबीज़ को देने हैं 7 आलमंड्स और ये ड्रिंक आपने रात को सोने से पहले देनी है। जो बेबीज़ आलमंड्स चबा नहीं सकते, उनके टीथ नहीं हैं, तो आलमंड्स आप भिगो के रख दें। जब सॉफ्ट हो जाए उनका ऊपर से जो कवर है वो रिमूव करें और पीस के ग्राइंड करके बेबीज़ को इस ड्रिंक के साथ दें। तो इससे बेबीज़ का कलर जो है वो फेयर होना स्टार्ट हो जाएगा, उनकी हाइट भी इंक्रीज़ होगी और उनका इम्यूनिटी सिस्टम भी स्ट्रॉन्ग होगा।